लाइव देख रहे हैं मुंगेर अपडेट। मुंगेर अप्रोच रोड का ये आखिरी पाया जो है यहाँ पर ये चल रहा है, मट्टी चढ़ाने का काम। अब देख रहे हैं ये अंतिम पाया और यहाँ पर ये मट्टी चढ़ाया जाना है। ब्रिज अप्रोच ब्रिज का डाउन यही है। अरे तुम तो फेमस हो गए भैया यूट्यूबर। ये अंतिम पिलर का काम चल रहा है मुंगेर गंगा ब्रिज अपडेट। आप देख सकते हैं यहाँ मट्टी चढ़ाया जा रहा है, जैसा कि आप देख सकते हैं चंडी स्थान तक ऐसा ही काम चलने को देख मिल रहा है। ये मुंगेर छोर से अंतिम पाया काम जोरों शोरों पे चलता हो। ये ही लास्ट पिलर जोड़ने के लिए बस ये जोड़ेगा और एक आगे वाला बस ये कंप्लीट हो जाएगा। ये मुंगेर जुड़ जाएंगे पूरा दिन। आगे बनाओ उधर से आगे। मुंगेर ब्रिज का अंतिम काम चलता हुआ। ये ब्रिज अभी तक लगता है पूरा सेट नहीं हुआ, इसी का लोहा लगा हुआ है इसलिए। वीडियो से बोलो सर की। चलो
झाड़ा। पूरा के हाफ पैंट में मेरा भी फोटो खींचना। ठीक है जी। चल ना देख काम बहुत ज़ोरों शोरों से चल रहा है, जैसा कि आप देख सकते हैं।